गाइज वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल गाइज। आज अर्शान और मुझ में होने वाला है चाउमीन चैलेंज। कौन कितनी जल्दी ये चाउमीन की प्लेट खत्म करेगा, आज हम ये देखेंगे। तो गाइज वीडियो बहुत ज़्यादा बड़ी होने वाली है, इसलिए वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। और अगर अभी तक आप लोगों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। चलिए गाइज चैलेंज शुरू करते हैं। 1 2 1 मिनट 3 बहुत ज़्यादा गर्म है। अर्शान ने सुबह से कुछ भी नहीं खाया है, इसलिए अर्शान पूरी जल्दी खा रहा है। पर इन्होंने खा रखा है, पर आप देख सकते हैं लोगों की। गाइस तो जैसे कि आप लोग देख रहे हैं, मेरा चाउमीन बच गया और अर्शान दूसरी बार भी जीत गया। हाय गाइस, अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि अगली वीडियो हम किस चैलेंज पे बनाएं। और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा और बेल आइकन प्रेस बिल्कुल भी मत गाइस भूलिएगा। वीडियो कैसी लगी कमेंट करके आप ज़रूर बताइएगा और बहुत जल्द हम नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे। बाय गाइस।